अस्सलाम वालेकुम मैं हूं लाइबा और आप देख रहे हैं लेबू किचन यूट्यूब आज मैं आप लोगों के साथ एक ज़बरदस्त सी शेखुरमे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं जो कि ख़ास तौर तो पर ईद वगैरह में या तो स्पेशल ख़ास जो दावत होती है उसके लिए हमें बनानी होती हैं तो मेरे पास बस सिंपल सा इन्ग्रीडियंट्स है और इसके साथ ही आप बहुत ही ज़बरदस्त सी शी उमा इन्जॉय कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर हमने इन्ग्रीडियन में लिया है वन लीटर मिल्क ऑलपर्स का है और साथ में हमने लिया है यहाँ पर एक कप कोकोनट मिल्क होममेड है और साथ में हमने लिया है वन कप चुहागे जिसको मैंने ऑलरेडी भिगो के रख दिए थे काफ़ी टाइम तक ताकि ये थोड़ी से सॉफ्ट हो जाए और साथ में हमने लिया है यहाँ पर वेजिटेबल ऑयल वन कप वाटर वन कप शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकती हैं और यहाँ पर हमने लिया है कोकोनट का पाउडर साथ में हमारे पास है इलायची और अखरोट है पिस्ता है बादाम है काजू है और साथ में है कोकोनट और तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से जो भी ड्राई फ्रूट मिल जाए आप यूज़ कर सकती हैं और यहाँ पर जो मेन इंग्रेडिएंट्स है इसके हमारे पास सवैया है और ये हमारे पास तकरीबन 150 ग्राम ग्राम गके हैं और इसको अब हम जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं एक मज़ेदार सी शीख उमा के साथ तो चले सर वीडियो के एंड तक बने रहिएगा आप लोग हमारे साथ तो चले स्टार्ट करते हैं। पर तो हमने एक अदर सॉसपैन ले लिया है तो अब हम सॉसपैन के अंदर जो है हम तो वैसा पहले वाटर ऐड करते हैं ताकि मिल्क को ऐड करते हुए कोई दिक्कत ना आए तो अब हम साथ ही इसमें ऐड करेंगे मिल्क तो यहाँ पर सॉसपेन में हमने वन लीटर मिल्क ऐड कर दिया है तो अब हम इसको बॉयल होने के लिए रख देते हैं जी भी वर्ष देखिएगा दूध में उबाल आ गई है तो अब हम इसका गैस का फ्लेम चेंज कर देते हैं इसको हम दूसरी गैस पे रखते हैं ताकि ड्राई फ्रूट्स वग़ैरह को हम फ्राई करके इसमें ऐड कर सकें तो यहाँ पर हमने एक कदर कड़ाही ले लिया है तो अब हम इसके अंदर टू टेबल स्पून कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे आप यहाँ पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो अब हम चहा गए हैं तो इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे इसके अंदर और अब इसी के साथ ही हम यहाँ पर जो है कोकोनट को भी हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेते हैं यहाँ पे ऑयल के साथ ही तो यहाँ पर कोपरा को भी हमने अच्छे से भून लिया है इसके साथ ही तो अब हम इसके अंदर काजू बादाम पिस्ता ये सब हम इसके अंदर ऐड करेंगे इसको भी तकरीबन दो मिनट के लिए इसके साथ ही फ्राई करेंगे अब लास्ट में हम ऐड करेंगे इसमें कोकोनट पाउडर जो रवै थे हमारे पास इसको हमने यहाँ पर फ्राई कर लिया है ऑयल के साथ साथ तो अब हम इसको इसमें से डिश आउट करते हैं और मिल्क में ऐड करते हैं दूध बहुत अच्छे से उबल गई है तो साथ ही अब हम इसके अंदर इसको ऐड कर देंगे ताकि ये और मजीद तो से सॉफ्ट हो जाए अब हम इसी कढ़ाई के अंदर टू टेबल स्पून कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे तो यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो हमने जो सवैया लिया था इसको हमने इस तरह से फाइन चॉप किया है अपने हाथों की मदद से इस तरह से इसको क्रश किया है तो अब हम इसको इसमें ऐड कर देंगे तो ये देखिए अगर सवैयों ने अपना कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है ये आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं तो हम मजीद इसको दो मिनट भूनेंगे फिर इसके बाद हम इसको मिल्क में शामिल कर देंगे तो अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे इसके अंदर इलायची का पाउडर जो कि खुशबू के लिए हम यूज करेंगे वन टीस्पून मैंने ऐड किया है और इसमें साथ ही जाएंगे जो हमारे पास कोकोनट मिल्क है वो भी हम इसी में ऐड कर देंगे तो इसको करते हैं अच्छे से मिक्स और इसको रख देते हैं जीरो फ्लेम पे तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए जब तक हम अपने शुगर का कैगमोल बनाएंगे तो कैगमोल बना के हम शुगर इसमें ऐड कर देंगे आप चाहे तो शुगर ऐसे भी ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहे तो कैगमलाइज करके शुगर ऐड करेंगे तो इससे इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको तो इसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे शुगर तक़रीबन एक कप के आसपास मैंने लिया है इसमें से थोड़ा सा मैं रख लेती हूँ तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से यूज़ कर सकती है शुगर को तो अब हम इसको कैग होने के लिए रख देते हैं तो ये देखिएगा नीचे से शुगर जो है मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है तो ये ही मेल्ट हो जाती है तो फिर हम इसको मिक्स कर देंगे ये देखिएगा जो शुगर हमने डाले थे कैगमलाइज करने के लिए तो ये कैगमलाइज होना स्टार्ट हो गई है और बहुत ही प्यारा कलर आ गया है इसमें लाइट ब्राउन कलर है अभी तो अभी कम्प्लीटली जो है कैगमलाइज नहीं बनी है तो बस तो देख और लगेंगे इसमें अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन का बेल बटन जरूर ऑन रखिएगा हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएंगे जीवी वर्स देखिएगा ये कैगमेलाइज बिल्कुल रेडी हो गई है शीखु में ऐड कर देंगे तो ये बहुत ही जबरदस्ती लुक देने वाली है ये देखिएगा कितना खूबसूरत कलर आया है इस पर तो इसको अब हम अच्छे से मिक्स करते हैं इसको जीरो फ्लेम पे तकरीबन 10 मिनट के लिए हम मजीद पकाएंगे ये देखिएगा व्यूवर्स कितनी जबरदस्त सी इसमें बॉइलिंग आ गई है और हमारी जो खुरमा है ये बिल्कुल रेडी हो गई है तो अब हम आपको लास्ट सिक्योगेट्स बताने वाले हैं तो साथ में रहिएगा गैस का फ्लेम ऑफ क्योंकि ये बिल्कुल रेडी हो गई है तो अब हम सीक्रेट्स यहाँ पर जो ऐड करने वाले हैं वो है हमारे पास क्रीम जो कि हाफ कप रखी हुई थी मेरे पास और इसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इससे बहुत ही जबरदस्त करीबी सा टेक्चर आ जाएगा और जिसको खाने से जो है ना आपको बहुत ही मजेदार सी फीलिंग मिलेंगी इससे तो अब हम इसको ऐड करके तक फाइव मिनट्स के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे जी वी तो अब हम इसको डिश डिशॉर्ड करते हैं शीर खुरमा को जो हमने रखे हुए थे तो ये देखिएगा भी हमारी जो शीर खुरमा की रेसिपी है ये बिल्कुल रेडी हो गई है आई होप सो कि आप लोग को भी बहुत अच्छी लगी होगी और बहुत एंजॉय किया होगा इस वीडियो को देख के तो आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो इन हम फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट नई और वीडियो के साथ साथ तो तब तक मुझे दीजिए इजाजत तो फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़